मैंने इस शायरी को बड़ी प्यार से सिर्फ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर इस शायरी को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए। दिल जब टूटता है तो आवाज़ नहीं आती। नेहा जी, दिल जब टूटता है तो आवाज़ नहीं आती। हर किसी को मोहब्बत रास नहीं आती। हर किसी को मोहब्बत रास नहीं आती। यह तो अपने अपने नसीबों का बात है। नेहा जी, कोई बोलता नहीं और किसी को याद भी नहीं। कोई बोलता नहीं और किसी को याद भी नहीं। का कभी कितना सतावेला ये सनहिया हो।